गुड्डी बाजी के किचन में आज क्या बना है? आज पंजाबी यखनी पुलाव बनाया है, बहुत ही मज़ेदार लजीज, हर कोई बना सकता है। गोभी आलू बनाया, सैलेड है, पुदीने की खट्टी चटनी है। तो गाइस फुल वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब मस्त कर दिएगा। अस्सलाम वालेकुम, गुड्डी बाजी के किचन में खुश आमदेद। आज हम आपको क्या पका के दिखा रहे हैं। आज हम आपको गोभी आलू और दूसरी डिश है हमारी पंजाब का यखनी पुलाव। हम अपने अनोखे तरीके से पकाएंगे और आपको बहुत पसंद आएगा। जो इंग्रेडिएंट्स इन चीज़ों के लिए चाहिए वो हस्बे ज़ायल है। गोभी आलू के मेन इंग्रेडिएंट्स गोभी आलू, प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट, टोमेटो पेस्ट, गार्निश के लिए धनिया, हरी मिर्ची, इमली, मसाला जात में मिर्ची, हल्दी, नमक, काली मिर्ची, चिकन क्यूब और मेथी खुशबू के लिए। स्पेशल पंजाबी पुलाव के लिए इंग्रेडिएंट्स दर्ज झैल हैं, हस्बे झैल हैं। चावल, मुर्गी, प्याज, साबुत लहसुन, वैसे तो गुठली भी डाल देते हैं, धनिया, गरम मसाला और ये इसके अलावा जो मसाला जाता है ये मिक्स मसाला है। सफ़ेद कुटी हुई मिर्ची, बाकी धनिया, गरम मसाला इसमें पिसा हुआ मिक्स हुआ है, नमक, ये ज़ीरा, काली मिर्ची और धनिया, और इसके अलावा जी ये आलू बुखारा, ये हमारी प्यारी सी चिकन क्यूब और लहसुन अदरक का पेस्ट। ये जो गरम मसाला मैंने आपको शो करा है सब कुछ, ये हम यखनी में डालेंगे। यखनी बनेगी स्पेशल मुर्गी की। और ये प्याज और ये लहसुन और ये सारा गरम मसाला। इसके अलावा जब यखनी बन जाएगी तो ये दूसरा सामान जो है ये वाला, ये हम जब भुना बानी करेंगे प्याज को गुलाबी करके, मुर्गी को गुलाबी करके, उसके बाद उसमें अपना चावल वावल डाल के ये खाएंगे। ठीक, अब हम अपनी कुकिंग रेंज की तरफ चलते हैं। साफ सुथरी हाइजीनिक पतीली या कढ़ाई, जो भी वट एवर यू वांट, जो भी आप चाहते हैं उसको लें, साफ सुथरा। अब हमने एक पे तो हम अपना पुलाव तैयार करेंगे और एक में हम अपनी सब्जी तैयार करेंगे। सब्जी में आलू गोभी जलाई, पुलाव के नीचे आंच जलाई, यखनी के नीचे, और मैंने सब्जी के लिए उसके नीचे भी पतीली के नीचे आग जलाई। इसमें हम ऑयल डाल रहे हैं ताकि अनियंस को गुलाबी किया जाए, फिर उसमें अपनी सब्जी वगैरह डाली जाए। और इसमें हम पानी डाल रहे हैं ताकि हम यखनी निकालें। इसमें हम पानी डाल रहे हैं, उसमें हमने ऑयल डाला ताकि सब्जी पके। दो कप चावल की, इसमें हम पानी डाल रहे हैं, उसमें हमने ऑयल डाला ताकि सब्जी पके। अब हम इस पे हाथ जला रहे हैं। सबसे पहले हमने इसमें प्याज डाले। प्याज, ये सब्जी हमारी बन रही है, भाजी, क्योंकि भाजी लाजमी है हर चीज़ के साथ। सब्जी गोश्त के साथ ज़रूरी है, पॉइजनस उसका ख़त्म करती है। दाल या सब्जी तो हर वक्त साथ साथ चले, वही चीज़ें हैं, दाल या सब्जी। दाल निभे नाल, सब्जी का भी कोई मोल नहीं। सब्जी का सामान अपनी पतीली में डाल रहे हैं। सबसे पहले लहसुन अदरक, मसाले, अब पतीली में डाल रहे हैं ये बड़े अनियन और ये चिकन। सारा मसाला जात इसमें डाल दिए हमने जो यखनी को रिक्वायर होते हैं। अब हम इसके ऊपर ढक्कन दे रहे हैं। आप भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। अब ढक्कन दिया, दूसरी तरफ हमारा सब्जी का सालन पक रहा है। जब मैं अपने घर में गई, यानी मेरी शादी हुई, मैं अपने घर में गई तो मेरे 5 चूल्हे थे। तो वह उस वक्त ना 5 चूल्हों का कुकिंग रेंज होती थी।
और उसके अलावा 2 चूल्हे जो थे वो नीचे बड़े बड़े लगे हुए थे, बड़ी पतीलों के लिए। तो मैं वहाँ जो ही मुझे पता चलता था आज हमारे घर 15 मेहमान आ रहे हैं, आज 28 मेहमान आ रहे हैं, आज इतने, तो मैं इस पर हस्बे मामूल 5 सालों का इंतखाब करती थी। किसी पे यखनी रख दी, किसी पे गोश्त, किसी पे रोस्ट का कर दिया। उस वक्त मैं मुर्गी भी साबित रोस्ट करती थी, नान भी करती थी, सब कुछ करती थी। तो मैं शुरू से ही मैनेज कर लेती थी किस तरह करना। तो एक ही दफ़ा मैं प्याज बनाती थी, सारी मेरी हांडियाँ एक दफ़ा पकनी शुरू हो जाती थी, सारे हैरान होते थे। और लास्ट में पुलाव, या पुलाव ही ज़्यादातर पंजाब में खाया जाता है। ये बिरयानी कराची का तोहफा है, लेकिन अब पंजाब भी बिरयानी खा रहा है। मैं गोभी वाले सालन में प्याज टमाटो पेस्ट डालूँ, दूसरा मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँ, मैं लहसुन डाल रही हूँ। तो मैं तो किस्मत लहसुन भी मेरे पास ही था। लहसुन के साथ ही मैंने इसमें अपनी तमाम वेजिटेबल्स डाल देनी है। जब ये ज़रा ज़रा सी गलने पे आएंगी तो भूना भानी करूँगी। ये स्पेशल स्टाइल है। जो हमने आपको दिखाए थे मसाला जार, वो सब डालने लगी हूँ जी। हल्का सा पानी का बघाट पिकनिक करने के लिए बड़ा ज़रूरी होता है, हल्का सा पानी का छिड़काव। एक और पतीली लेके उस पे वो प्याज जिसका मसाला बनना है, जो यखनी में डलने हैं, हमने ये प्याज इस वाले पॉट में डाल दिए ताकि ये ब्राउन हो जाए, क्योंकि ये भी धीमी आंच में हल्के हल्के ब्राउन होते जाएंगे। लेंगे ये डाल देंगे, थोड़ा सा तेल डालने लगे ताकि प्याजों को गुलाबी किया जा सके। देखो जी, बाजार का मसाला तो हम ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई भी अफोर्ड घर नहीं कर सकता। घर का मसाला सबसे अच्छा और बेहतरीन होता है, इसलिए हम घर का ही मसाला यूज़ करते। कभी कभार जब कभी बहुत ज़रूरत हो तो फिर खुशबू के लिए कोई दूसरा मसाला चला देते हैं। ठीक है जी, अभी हमने अपने घर के मसाले से ही सब कुछ बना रहे हैं। ये मैं इसको कवर कर रही हूँ। तो जी हमारी यखनी तैयार होगी, हमारा गोश्त गल गया। अब हम इसको गोश्त को निकालने लगे। निकाल के तो हम दूसरी पतीली में डालेंगे। और इधर हमारे प्याज भी गुलाबी हो रहे हैं, हमारे प्याज गुलाबी हो रहे हैं। लो जी, अब हम अपना लहसुन अदरक डालने लगे। ये पेस्ट है लहसुन अदरक का पेस्ट, जितना ज़्यादा हो वही कम है, क्योंकि बादी चावल तो उसमें पेस्ट मिल जाए तो वाह क्या ही बात। हाँ, साथ ही हम चिकन ऐड करने लगे। ले जी, ले जी, जो मसाला जार आपको शो किए थे वो मैं सब डाल रही हूँ। अब हम इसको अच्छी तरह से भुना भानी करेंगे ताकि मसाला इसमें मिक्सअप हो जाए। हमारा मसाला भुना जा रहा है। अब हम इसमें अपनी यखनी वगैरह डालेंगे। यखनी के बाद जब उबाला आ जाएगा तो उसमें चावल डालेंगे। अब हम इसमें यखनी डालेंगे। हाँ, हमने 2 कप चावल हैं तो 4 कप हम पानी यखनी डालेंगे। यखनी में उबाला आ गया, अब हम इसमें अपने आलू बुखारे डाल देंगे। अब जी हम राइस डालने लगे। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं इसमें 1 चम्मच पुदीने की चटनी डाल रही हूँ। आपका दिल करे डालें, दिल करे ना डालें, हम तो अपने खुशबू के लिए डालते हैं, खुशबू और मज़े के लिए। अब इसका अरोमा आ रहा है, हर जगह फैल रहा है, पता चल रहा है कि कहीं पुलाव पक रहा है।
मैंने अब इसको ढक्कन दे रही हूँ ताकि चावल उबल जाएं, उसके बाद दम दे देंगे। बस यही कुछ चावलों के लिए चाहिए, वो हो गया। दूसरी तरफ हमारा गोभी आलू तैयार हो गया। अब हम इसको गार्निश करने लगे हैं। इसमें सब्ज़ मिर्ची डालेंगे, धनिया डालेंगे, इसको खूबसूरत बनाएंगे। ये तो खैर पहले ही खूबसूरत पड़ी है। वाह वाह, अगर आपके चावल अच्छे क्वालिटी के हैं तो आपके पुलाव भी बेहतरीन बनेगा, ना टूटेंगे ना कुछ, बल्कि जितना इसको भिगोए रखो उतने ही ये ज़्यादा बढ़ेंगे। अगर आपके चावल ज़रा अच्छी किस्म के नहीं हैं तो फिर मसला है। चावल हमेशा अच्छी किस्म का इस्तेमाल करें। गोभी प्यारी, ये थोड़ा सा नींबू को गुल करो। गोभी प्यारी में हमने नींबू डाला है ताकि ये खट्टा मीठा खट्टी मज़ेदार बने। चावलों को खड़ा करने के लिए हमें थोड़ा सा नींबू स्क्वीज़ कर रहे हैं, इससे चावल का ना मिक्सअप आपस में जुड़ते नहीं हैं, अलग अलग रहते हैं। धीमी आंच पे मैं इसको दम पे रख रही हूँ। लो जी, मैंने दम दे दिया। 15 मिनट ये दम पे रहेगा। लो जी, हमारा पंजाबी यखनी पुलाव तैयार और मज़े ही मज़े। अब खाओ, मज़े करो, इसी तरह बनाओ, आपको देखें कितना लुत्फ आएगा। यू विल एंजॉय इट। ओके माय सिस्टर, माय ब्रदर्स। लो जी, मेरा दम हो गया और मेरे चावल अलग अलग हो गए माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, वाह रहमतुल लिल आलमीन, तेरा शुक्रिया। लो जी, हमारे चावल मैं उंडेल रही हूँ, डिश में डाल रही हूँ, सबको नजर आए, सब खुश हों देख के। Very delicious.